हम देसी लोग के चीला को पता है विदेशी लोग क्या कहते हैं? पैनकेक्स। तो चलिए हम भी आज बना रहे हैं छोटे छोटे पैनकेक्स और हमारे लिए तो वो चीला ही रहेगा। बहुत ही जबरदस्त रेसिपी है। कुछ मिक्स दाल ले लेंगे, मैंने ओवरनाइट सोक कर दिया था। 3 टेबल स्पून मिक्स दालें और उसमें लेंगे कुछ सब्जियां हम ले लेंगे। यहाँ पर मैंने चुकंदर, गाजर, अदरक, हरी मिर्च, प्याज, टमाटर और सबको कोसली मैशर पर मैश कर लिया। फिर 1.5 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून जीरा, 1 टीस्पून धनिया और 1 टीस्पून चाट मसाला और ऑयल ग्रीस करेंगे तवा पे। और फिर हम छोटे छोटे पैनकेक्स बना लेंगे और दोनों तरफ मीडियम टू लो गैस में हम सेक लेंगे। फिर बनाने लगे हम नारियल की चटनी जो बहुत ही टेस्टी बनेगी। उसके नारियल, मूंगफली, छिले हुए चने, अदरक, हरी मिर्च, नमक को और पानी डाल के अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। लाल मिर्च, तिल, सरसों दाना और जीरा से तड़का लगा देंगे। वेलकम टू एपिसोड 6 ऑफ देसी पैनकेक्स आका चीला। तो हम इसे देसी तरीके से और देसी ट्विस्ट देकर बनाएंगे जो कि प्रोटीन और फाइबर से भरपूर होगा। बड़ों के साथ साथ बच्चों को भी ये बहुत ज्यादा ही पसंद आएगा। उसके लिए हम लेंगे 1 कप ओट्स फ्लोर, 1 कप बाजरे का आटा, हाफ कप सूजी, हाफ कप बेसन और 1 कप सोक्ड और ग्राइंड किया हुआ सोयाबीन चंक्स और 2 कप चॉप्ड लौकी, 1 कप कैरेट, 1 कप गोभी और 1 कप टमाटो लेंगे और चॉप्ड किया हुआ अदरक और हरी मिर्च, 1.5 टेबल स्पून नमक, 1 टेबल स्पून जीरा पाउडर, 1 टेबल स्पून धनिया पाउडर डालकर अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे। और तवा में घी ग्रीस करेंगे ब्रश से और हम छोटा छोटा पैनकेक्स बना लेंगे। टॉपिंग्स करने के लिए लेंगे हरा धनिया, चॉप्ड चुकंदर, सफेद और काला तिल और एंजॉय करेंगे। लेट्स ट्राई इट गाइज। वेलकम टू एपिसोड 7 ऑफ देसी पैनकेक्स आका चीला जो कि फुल ऑफ प्रोटीन एंड फाइबर होगा और टेस्ट तो उसमें भर भर के होगा। आपके बच्चों को भी ये बहुत ही ज्यादा पसंद आएगा। के लिए एक ग्राइंडर पे लेंगे उबली हुई पालक, हरी मिर्च, अदरक, पानी और उसका प्यूरी बना लेंगे। 1 बाउल पर लेंगे रागी आटा, बेसन, सूजी और जो प्यूरी हमने बनाई थी ना उसे ऐड ऑन करेंगे। चॉप्ड प्याज, चॉप्ड टमाटर और कुछ बेसिक मसाले। 1 कप पानी ऐड ऑन करके उस पे 1/3 कप दही ऐड ऑन करेंगे और नमक मैं भूल गई थी तो नमक भी ऐड ऑन करके उसे पैनकेक्स वाली कंसिस्टेंसी में ले आएंगे और 4 से 5 मिनट हम रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। एक पैन पर मीडियम फ्लेम पर घी ब्रश कर लेंगे, एक तरफ सेक लेंगे पैनकेक्स को। जब वो एक तरफ सेक जाएगा तो दूसरी तरफ हम गार्निशिंग करने लगेंगे पनीर से। और लेट्स ट्राई इट गाइस और एंजॉय इट। वेलकम टू एपिसोड 8 ऑफ देसी पैनकेक्स। तो वैसे भी जब सीजन आता है ना हरी हरी खिली खिली सब्जियों का तो उसका एक अलग ही मजा होता है दोस्तों। वैसे भी गो सीजनल और गो रीजनल। तो उसके लिए हम लेंगे 1 कप ओट्स और हाफ कप रोस्टेड पीनट्स और दोनों को अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेंगे। एक बाउल पर निकाल लेंगे और फिर हम लेंगे एक कुटने पे 1 टीस्पून जीरा और 1 टीस्पून धनिया और उसे कूट लेंगे। और फिर हम लेंगे कुछ हरी सब्जियां, थोड़ा मेथी, थोड़ा शिमला मिर्च, 1 हरी मिर्च और थोड़ा धनिया पत्ती और 1 टीस्पून नमक डालेंगे और 1 टीस्पून छोले मसाला डालेंगे और हाफ कप दही डालेंगे और हाफ कप पानी डालेंगे। पैन को लो टू मीडियम हीट पर रखेंगे और घी ब्रश करके दोनों तरफ सेक लेंगे और एंजॉय इट गाइस।